चलिए दोस्तों, आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि अपने फ़ोन को नोगट में कैसे कन्वर्ट करेंगे। तो नोगट में कन्वर्ट करने के लिए सबसे पहले हमें कुछ चीज़ों का ध्यान रखना होगा। तो चलिए शुरू करते हैं। पहले हम नेट ऑन करते हैं। नेट ऑन करने के बाद हम चलेंगे गूगल प्ले स्टोर। गूगल प्ले स्टोर में जाने के बाद यहाँ पे सर्च करेंगे AWW लॉन्चर। यहाँ से देख सकते हैं यहाँ पे AW जो पीले कलर का जिस पे लोगो है, इसको इंस्टॉल करेंगे। हम इंस्टॉल कर चुके हैं। अगर आप नहीं इंस्टॉल किए तो इसको इंस्टॉल करें और यहाँ से ओपन करें और देख सकते हैं मेरा फ़ोन। और इसमें आपको सेलेक्ट करना है। तो देखिए फ़ोन को देखिए नोगट में है, देखिए यहाँ पे आपको मिल जाएगा। तो सबसे पहले हम शुरू से बताते हैं। इस पर ओके करें। उसके बाद यहाँ पे जाएंगे थीम्स में। थीम्स में आप देख सकते हैं यहाँ पे बहुत सारे मार्शमेलो के भी हैं। अगर आपका लॉलीपॉप में करना चाहते हैं, किटकैट में है, एंड गीगा बाइट है, और एक है एंड्रॉयड नोगट। इस पर हम ओके करते हैं। उसके बाद यहाँ पे अप्लाई का ऑप्शन है, अप्लाई करेंगे। उसके बाद ओके कर देंगे। आप देख सकते हैं हमारा फ़ोन नोगट की तरह बन गया। देखिए फ़ोन नोगट आ चुका है। देखिए आप पूरे फ़ोन नोगट की तरह कन्वर्ट हो चुका है। एक मिनट, देखिए फ़ोन नोगट की तरह बन चुका है। और इसके कुछ सेटिंग भी बता देते हैं। जैसे आपके इस पर ओके करेंगे। उसके बाद यहाँ पर चलेंगे वॉलपेपर में। वॉलपेपर से आप यहाँ से जौन सा भी वॉलपेपर चूज करना है चूज कर सकते हैं। जैसे हम गैलरी से कुछ भी चूज कर सकते हैं आप। तो ये हमको यही वॉलपेपर रखना है तो हम नहीं चूज करेंगे। उसके बाद फिर चलेंगे हम विडिस्ट में। यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे ये सारी चीज़ें हैं। जैसे कि हमको म्यूजिक प्लेयर का लाना है तो म्यूजिक प्लेयर है। देखिए म्यूजिक प्लेयर में जाने के बाद यहाँ पर जैसे कि हमको ये वाला लाना है तो इसको हम पकड़ के यहाँ पे ले आएंगे, क्रिएट। देख सकते हैं कन्वर्ट हो चुका है। अब यहाँ से हम म्यूजिक भी प्ले कर सकते हैं। तो हम बंद करते हैं म्यूजिक प्ले और दूसरी फीचर्स पे चलते हैं। यहाँ पे थीम्स है। तो थीम्स तो हम बता ही चुके हैं। यहाँ पे कलर, यहाँ पे आपको जौन सा भी कलर अच्छा लगे वो कर सकते हैं। देख लीजिए ये हमको ज़्यादा कुछ अच्छा लगा तो इसको हम अप्लाई करते हैं। और ये और कुछ फीचर्स हैं जो कि है गेस्चर। गेस्चर में जाने के बाद गेस्चर में जाते हैं। यहाँ पर देख सकते हैं होम बॉय है। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे देखिए नोटिफिकेशन। और दिखाते हैं यहाँ पे गेस्चर में जाएंगे, ऐप्स, शॉर्टकट, जैसे कि इसको हम ओके किए। तो आपका फ़ोन पूरी तरह नोगट में बन चुका है। देख सकते हैं आपका फ़ोन पूरी नोगट में। देख लीजिए जैसे नोगट का यहाँ पे गूगल का साइन रहता है। यहाँ पे आप बोलेंगे ओके गूगल, ओके गूगल, ओके गूगल। अभी इसको सेट करना पड़ेगा। तो इसे देख सकते हैं फ़ोन नोगट की तरह काम कर रहा है। पूरी तरह फ़ोन नोगट में कन्वर्ट हो चुका है। अगर जैसे कि हमको ये ऐप ऊपर लाना है तो यहाँ से आप ये कर सकते हैं, इसको इस पेज पे ला सकते हैं। और देखिए कुछ और इसके अलग अलग फीचर्स आ चुके हैं। देखिए जैसे कि हमको ये इसको ही करना है। यहाँ से देखिए, यहाँ से ही सिर्फ आप देखिए, देख सकते हैं आप सीधे यहाँ से आपको कोई एग्जेंडर में जाने की ज़रूरत नहीं। यहीं से आप ऐप शेयर कर सकते हैं। आपको जिस पे भी शेयर करना है आप शेयर कर सकते हैं। और दिखाते हैं यहाँ पे है एडिट। इसको एडिट भी कर सकते हैं। इसको नाम आप चेंज कर सकते हैं। आइकन अगर बदलना है, देखिए आप अगर आइकन बदलना चाहते हैं
टेक फोटो पिक्सार्ट से, जैसे कि हम इसका आइकन बदलना चाहते हैं तो दिखाते हैं आपको आइकन कैसे बदला जाता है किसी भी ऐप का। देखिए यहाँ पे हम नाम चेंज करते हैं। देखिए जैसे कि हम कुछ डाल देते हैं जी गुड। अब देखिए गुड बन चुका है इसका। और आइकन क्यों नहीं चेंज हुआ, एक मिनट देखते हैं। ये डीबी ऑप्शन में जाते हैं, हो जाएगा। यहाँ से अनइंस्टॉल भी कर सकते हैं। यहाँ से आप इसकी इन्फो ले सकते हैं, देख सकते हैं आप इसकी सारा चीज़। एडिट में जाते हैं फिर से एक बार। देखिए जैसे कि हम अब हम कुछ ये चूज करते हैं। हाँ देखिए देखिए मेरा जो ऐप है, आप इस पे ओके करने के बाद आप सीधे देख सकते हैं, सीधे आप ऐप में डन ऐप में चले गए। तो इसी तरह आप आइकन भी चेंज कर सकते हैं। तो आपका फ़ोन पूरी तरह नोगेटिव बन चुका है। इसको क्या करना है देखिए, ए डी बी लॉन्च आपको आएगा, गूगल नाउ लॉन्च हो रहा है ए डी बी, तो इसको करके देखिए देखिए तो इसको है ना ऑलवेज कर देना है। तो ऑलवेज करने के बाद आप देख सकते हैं आप कभी भी आपको ऑप्शन नहीं मांगेगा। इसी के साथ हम वीडियो को समाप्त करते हैं। अगर आप आज तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किए तो कृपया सब्सक्राइब कर लें और लाइक और कमेंट करें।